जो शख्स एक दफा पढ़ ले सुबह ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहू ला शरीक लह लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, तो शाम तक वो अल्लाह ताला के किले में आ जाएगा। हर चीज के अगेंस्ट अल्लाह ताला उसकी हिफाजत करेगा, शयातीन के अगेंस्ट, जिन्नात के अगेंस्ट, जादू टूने के अगेंस्ट, एक दफा पढ़ने से। और जो शाम को एक दफा पढ़ ले सुबह तक अल्लाह की हिफाजत में रहेगा। इस हदीस को तबा ताबईन में से जिस शख्स ने रवायत किया वो खुद ये बयान करता है कि एक रात मुझे रसूलुल्लाह की ज़ियारत हुई ख्वाब में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मैंने नबी इस्लाम से खुद पूछा, मैंने कहा या रसूलुल्लाह ये हदीस सही सनद से मेरे तक पहुंची है, क्या ये आपकी हदीस है कि एक दफा पढ़ने से